और शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। छिंदवाड़ा कफ सिरप मामले में बड़ा एक्शन लिया गया है। श्रीसन कंपनी का मालिक रंगनाथन गिरफ्तार कर लिया गया है। फरार रंगनाथन पर 20,000 रुपए का इनाम था। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, छिंदवाड़ा कफ सिरप मामले में श्रीसन कंपनी का मालिक रंगनाथन गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तारी से पहले लगातार पुलिस की कई टीमें रंगनाथन की तलाश कर रही थी। छिंदवाड़ा पुलिस ने रंगनाथन पर 20,000 का इनाम भी रखा था। और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, श्रीसन कंपनी का मालिक रंगनाथन गिरफ्तार कर लिया गया है। काफी वक्त से पुलिस की टीम उसकी तलाश कर रही थी। श्रीसन कंपनी ही जहां पर कफ सिरप, वो जहरीला कफ सिरप मैन्युफैक्चर किया गया था, जिसको पीने से 20 बच्चों की जान चली गई थी। और अभी भी कई बच्चे जो जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहे हैं, जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। श्रीसन कंपनी में ही वो जहरीला कफ सिरप बनाया गया था। इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर अनुराग द्वारी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अनुराग, काफी वक्त से तलाश की जा रही थी श्री रंगनाथन की, और कहां से इसकी गिरफ्तारी हुई है, कुछ पता चला है? बताया जा रहा है चेन्नई से इनको गिरफ्तार किया गया है और कांचीपुरम की जो फैक्ट्री है श्रीसन फार्मा की, वहां लेकर के जाया जाएगा। और उसके बाद ट्रांजिट रिमांड पर इनको लेकर मध्य प्रदेश की पुलिस आ सकती है, ये जानकारी मिल पाई है। 20,000 रुपए का कल इनाम इन पर घोषित किया था मध्य प्रदेश पुलिस ने, क्योंकि श्रीसन फार्मा के मालिक का पता नहीं लग पा रहा था। ये ताज़ा जानकारी है और हो सकता है कि आज ही ट्रांजिट रिमांड पर इनको लेकर के मध्य प्रदेश पुलिस आए, क्योंकि न सिर्फ जो डॉक्टर प्रवीण सोनी है उनके खिलाफ, बल्कि कंपनी के खिलाफ भी बीएनएस की अलग अलग धाराओं और ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट की धाराओं के तहत मध्य प्रदेश पुलिस ने मामला दर्ज किया है। जी अनुराग जी, ये भी आपसे जानना चाहेंगे, इस पूरे मामले में जांच के दायरे में और कौन कौन और इस पूरे मामले में जिनके खिलाफ जांच की जा रही है, जांच के दायरे में है? देखिए, जो पूरी चेन होगी, क्योंकि आप समझिए सिर्फ एक इंसान जिसने कि प्रेस्क्राइब किया बच्चों को कोल्ड ड्रिंक सिरप, डॉक्टर प्रवीण सोनी, जो पुलिस की हिरासत में है, जो पुलिस की और कल उनकी जो बेल एप्लीकेशन है, जो उनकी जमानत याचिका थी, उसको भी कोर्ट ने खारिज कर दिया। लेकिन उसके अलावा कंपनी पर जो एफआईआर हुई आपने देखा होगा कि तरह ड्रग कंट्रोलर हैं, उन पर भी कार्रवाई हुई। तो जो पूरी चेन है, जो स्टॉकिस्ट से लेकर के दवाई लिखने वालों से लेकर दवाई बनाने वालों से लेकर सबके ऊपर कार्रवाई होगी। जी, बहुत शुक्रिया अनुराग जी आपका हमसे जानकारी साझा करने के लिए। तो हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर अनुराग द्वारी हमें जानकारी दे रहे थे। इस मामले में आपको बता दें, लंबे वक्त से तलाश की जा रही थी श्रीसन कंपनी के मालिक रंगनाथन की, जिसकी गिरफ्तारी हो गई है। कल छिंदवाड़ा पुलिस से 20,000 का इनाम भी रंगनाथन पर रखा था। और पूरी एक चेन है जिसके खिलाफ अब जो जांच हो रही है और सख्ती से जांच हो रही है। डॉक्टर पुलिस की गिरफ्त में है और वो अब श्रीसन कंपनी का मालिक भी पुलिस की गिरफ्त में आ गया है। रंगनाथन, जिसकी तलाश पुलिस काफी वक्त से कर रही थी। छिंदवाड़ा पुलिस ने 20,000 का इनाम भी श्रीसन कंपनी के मालिक रंगनाथन पर रखा था।